क्या आप भी खांसी, गले में जलन, सीने में भारीपन और कफ से परेशान है? पेश है कफ रत्न, एक शक्तिशाली आयुर्वेदिक और केमिकल फ्री सिरप जो जल्द राहत प्रदान करे। कंठकारी, वसाका, मुलेठी, जूफा, दालचीनी, इलायची, हंसराज, तुलसी, लिसोडा जैसे शुद्ध आयुर्वेदिक तत्वों से भरपूर। गले में खराश, बलगम, पुरानी से पुरानी खांसी को जड़ से खत्म करता है। इसके उपयोग से नींद बिल्कुल नहीं आती। प्राकृतिक और प्रभावी कफ रत्न, खांसी से आराम, सांसों में सुकून। कॉन्टैक्ट डिटेल्स आयुरतन हर्बल्स 9814635533 और 9855535533।